नमस्कार दोस्तों, आज हम केबल में कनेक्टर लगाने का जो प्रोसेस है जिसे हम कनेक्टराइजेशन बोलते हैं वो सीखेंगे। कनेक्टराइजेशन करने के लिए जो मुझे टूल्स चाहिए वो सबसे पहले चाहिए केबल कटर टूल। मेरे हाथ में आप देख रहे हैं ये है केबल कटर टूल। साइड में रखता हूँ उसको मैं। दूसरा टूल्स जो मेरे हाथ में है ये है केबल प्रिपरेशन टूल। इससे मैं केबल को तैयार करूँगा। वापस साइड में रखता हूँ। ये है कनेक्टराइजेशन टूल, यानी इससे मैं कनेक्टर को कॉम्प्रेस करूंगा। केबल कॉम्प्रेशन टूल इसको बोलते हैं। RJ6 कनेक्टर और मेरे हाथ में है RJ6 केबल। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि RJ6 केबल टेढ़ा कटा हुआ है। तो सबसे पहले मैं ये केबल कटर लेता हूँ और केबल कटर की सहायता से इसको मैं यहाँ पर कट कर दूंगा। जब मैं इसको कट करूंगा तो आप ये देखेंगे कि ये एकदम बराबर लेवल पे कटा हुआ है, जैसा कि पहले नहीं था। अभी ये बराबर लेवल पर आया हुआ है। अब मैं इसको गोल कर लेता हूँ हाथ से दबा के, क्योंकि मुझे केवल गोल चाहिए, क्योंकि मेरा कनेक्टर भी गोल है। तो अब ये बराबर कट गया और ये गोल हो गया। नेक्स्ट स्टेप में केबल प्रिपरेशन टूल में लेता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे इसमें डायरेक्शन दिया हुआ है कि कहाँ पर आपको इंसर्ट करना है, किस साइड से। ये मैंने इसको प्रेस किया और इसको इंसर्ट कर दिया। इंसर्ट करते समय मुझे इस बात का ध्यान रखना है कि ये केबल इस कनेक्टर के लेवल में आए, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है जी, ओके। अब कनेक्टराइजेशन के प्रोसेस में मुझे इसको 3 बार आगे घुमाना है। 1 2 3, वापस 3 बार पीछे। 1 2 और 3, 1 2 3, 1 2 और 3। और फिर मैं इसको बिना दबाए इसको खींच लेता हूँ। तो जब आप खींचेंगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप से केबल निकल के आएगी। ठीक है जी। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं इसमें काफी सारे हिस्से हैं। सबसे पहला हिस्सा जो दिख रहा है ये आपको सेंटर कंडक्टर दिख रहा है, जो कि मैंने सही केबल टूल का इस्तेमाल किया है। इसकी वजह से मुझे ये एकदम सीधा मिला है। अब ये जो आप तार देख रहे हैं जिनको हम टाई इलेक्ट्रिक के चारों तरफ जुड़े हुए हैं, इनको हम बोलते हैं एल्यूमिनियम ब्रेडेड शीट। इनको सबसे पहले मैं उंगली की सहायता से चारों तरफ फैला लेता हूँ एक सूरजमुखी के फूल के एंगल, और वापस इसको नीचे की तरफ घुमा लेता हूँ। नीचे करते समय मुझे इस बात का ध्यान रखना है कि ये जो एल्यूमिनियम ब्रेडेड शील्ड है इसका एक भी टुकड़ा ऊपर की तरफ, चाहे वो सेंटर कंडक्टर हो या एल्यूमिनियम बॉन्ड जो शील्ड है उसमें चिपका हुआ नहीं होना चाहिए। अगर चिपका हुआ होगा तो आपको सिग्नल लेने में प्रॉब्लम आएगी, आपके टीवी पर नो सिग्नल दिखाई देगा। ठीक है जी। तो अब मैंने इसको पूरी तरह से नीचे कर दिया है चारों तरफ से। मैं ध्यान से देख लेता हूँ और इसको साफ कर देता हूँ। अब मैंने लिया है ये केबल कनेक्टर, RJ6 केबल कनेक्टर। अब RJ6 केबल कनेक्टर के अंदर आप देखेंगे यहाँ पर एक कॉलर बना हुआ है। अंदर की तरफ एक रिंग बनी हुई है जिसको हम कॉलर बोलते हैं। और इस कनेक्टर को जब मैं केबल में इंसर्ट करूंगा तो मुझे सीधा सीधा डालना है। मुझे इसको घुमाते हुए नहीं डालना है, यानी सीधा सीधा प्रेस करना है। थोड़ी सी ताकत लगेगी यहाँ पर, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैं कर रहा हूँ। साथ ही साथ मुझे इस बात का ध्यान रखना है कि केबल का जो सफेद वाला हिस्सा है जिसे हम डाई इलेक्ट्रिक बोलते हैं, वो कनेक्टर के बने हुए कॉलर में बराबर पे आके रुकना चाहिए। यानी मुझे इतना ही इंसर्ट करना है कि डाई इलेक्ट्रिक कॉलर के बराबर में आके रुक गई है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं। अब ये हो गया। अब इसके साथ साथ मैंने एक चीज और जो नोटिस करी वो ये है कि ये मेरा सेंटर कंडक्टर इस कनेक्टर से बाहर आया है और वो 2 mm ही बाहर आया है। जी हाँ, 2 mm ही मुझे बाहर चाहिए, 2 mm से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब मैं लेता हूँ केबल कॉम्प्रेशन टूल। केबल कॉम्प्रेशन टूल में मैं इसको इस तरह से कुछ फिट करूंगा। मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। इसको मैंने खोला और इसको मैंने इसे रख दिया। साथ ही साथ अब मैं इसको उठा के पूरी ताकत से
पंच कर दूंगा, यानी दबा दूंगा। जब मैं इसको दबा दूंगा तो अब ये केबल पूरी तरीके से पंच हो चुकी है, यानी कंप्रेस हो चुकी है। आपको कनेक्टर अब कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब ये कनेक्टर इतना टाइट हो चुका है कि ये अब केबल से निकलेगा नहीं। मेरा डाई इलेक्ट्रिक अंदर वाले कॉलर के एकदम बराबर है, साथ ही साथ सेंटर कंडक्टर सीधा है और इस कनेक्टर से 2 mm बाहर है। तो दोस्तों ये हुआ पूरा केबल में कनेक्टर लगाने का पूरा प्रोसेस। थैंक यू सो मच।